स्टैंडर्ड मैथोलॉजी में एक बार फिर आपका स्वागत। साथियों, आज मैं आपको खांसी के बारे में कुछ जानकारी देने आया हूँ। तो उससे पहले निवेदन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाइए, क्योंकि आने वाले समय में बहुत ही बढ़िया वीडियो आपके लिए लेकर आने वाला हूँ, जिसकी सूचना सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अब तो सर्दियाँ आते ही जैसे मौसम बदलता है तो खांसी होना आम बात है। किसी को सूखी खांसी होती है, किसी को गीली खांसी होती है। तो इसके लिए जो चमत्कारी उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही साधारण है, लेकिन है बहुत चमत्कारी। आपको लाना है अदरक बाजार से, उसको कद्दूकस करके उसका रस निकाल लेना है। 1 चम्मच अदरक का रस लेना है और इसमें 1 चम्मच शुद्ध शहद मिलाकर आपको हल्का सा गर्म करके दिन में 3-4 बार इसी तरह से 1 चम्मच अदरक, 1 चम्मच शहद का रस दिन में 3-4 बार आपको चाटना है हल्का सा गर्म करके। आप देखेंगे 1-2 दिन में ही आपको आपकी जो खांसी की समस्या है, कफ वाली खांसी की समस्या है, इससे आपको छुटकारा मिलेगा। अगर बच्चों को इस तरह की समस्या है तो उन्हें भी इसकी आधी मात्रा दिन में 2-3 बार चटाएं, उनको भी 1-2 दिन में आराम मिलेगा। ये प्रयोग नज़ला जुकाम में किसी अचंभे से कम नहीं है। अगर कमजोरी या बुढ़ापे की वजह से दमा उठता है तो इसका हल्का गर्म करके लेने से दमा खांसी में जल्दी आराम मिलता है। इसको लेने से आपकी अरुचि की समस्या दूर होकर आपकी भूख भी बढ़ेगी। इसके अलावा अगर गला बंद है तो इसका हल्का गर्म करके लेने से आपको बंद गला भी खुलेगा और आपको जुकाम भी ठीक होगा। इसके अलावा अगर रात को अगर खांसी चलती है तो आप एक छोटा अदरक का टुकड़ा चबाते हुए सो जाइए। जैसे आप इसको चबाना शुरू करेंगे तो आप कुछ ही देर में आपका जमाव कब भी बाहर निकल जाएगा और आपकी खांसी की समस्या भी छुटकारा मिलेगा और आपको अच्छी नींद भी आएगी। अगर किसी की छाती में कफ जम गया है तो उसके लिए आपको 2 चीज लानी है। आंवले का पाउडर 50 ग्राम, मुलेठी का पाउडर 50 ग्राम, इन दोनों को मिला लेना है और इन दोनों की 1 चम्मच की मात्रा आपको सवेरे शाम भोजन से पहले 7-8 दिन आप लीजिए। आपकी छाती में जमा हुआ जो कफ है पूरा बाहर निकल जाएगा। आपकी कफ की समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ, जिस पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसके लिए एक कमेंट भी दीजिए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।